हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दिवांश। आज मैं आपके पास एक इजी सा पेपर एरोप्लेन लेके आया हूँ जो अपन जल्दी बना पाएंगे और आसानी से भी बना पाएंगे। दोस्तों, वो एक पेपर एरोप्लेन होगा और वो ऑरिगेमी होगा। कोई ग्लू यूज़ नहीं होगी, कुछ नहीं यूज़ होगा, आपका बस पेपर यूज़ होगा। एक सिंपल सा। दोस्तों, मैं आपको सॉरी कहता हूँ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी ना लगे तो उसके लिए सॉरी दोस्तों। और एक्चुअली मैं आपको सही से बता नहीं सकता एयरप्लेन कितना उड़ेगा, लेकिन दोस्तों मैं एक और बार सॉरी कहता हूँ अगर आपको ये वीडियो अच्छी ना लगे तो उसके लिए दोस्तों। सो लेट्स स्टार्ट। तो दोस्तों, मैं ये अपना पेपर ले आया हूँ अपने साथ। पहले आपको बस एक सिंपल सा रेक्टेंगल पेपर लेना है। उसके बाद उस पेपर को आपको हाफ में फोल्ड कर देना है। आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने इसको पहले ऐसे था ये पेपर, उसके बाद मैंने इसको हाफ में फोल्ड किया है। उसके बाद इसको वापस खोल के इसकी जो बीच में आपको ये क्रीज दिख रही है, इससे आपको साइडों के जो हैं वो ट्रायंगल से ऐसे जोड़ देने हैं। मतलब वो ट्रायंगल दिखना चाहिए, मतलब ऐसे दिखने चाहिए। उसके बाद आप इसको ऐसे मोड़ दीजिए। मतलब आप उसका साइड वाला जो है उसको एक और बार ऐसे टर्न कर दीजिए। उसके बाद जब ये ऐसे टर्न हो जाए दोनों साइड से, उसको बीच में से ऐसे फोल्ड कर दीजिए जो ऐसे बन जाए। ऐसे था, हमने ऐसे फोल्ड कर दिया। उसके बाद आपने जब फोल्ड कर दिया तो उसको वापस उसका आगे वाला जो ये साइड का पेपर है ना, इस साइड का ये पेपर इसको ऐसे पीछे को फोल्ड करके इसको और हाफ में फोल्ड कर दीजिए। फिर पेपर को पलटाइए और वापस वही रिपीट कर दीजिए। मीन्स उसको वापस पीछे को कर दीजिए। और फिर दोस्तों आप देखेंगे आपका ऐसे बन गया है। तो जब आप इसको खोलेंगे तो आपको मतलब ऐसे है ना, तो आप इसके साइड के विंग्स खोल दीजिएगा और ये आपका पेपर एयरप्लेन बन चुका है। ये उसके नीचे की वो डंडी है जिससे अपन इसको पकड़ेंगे और ऐसे उड़ाएंगे, और ये ऊपर का सरफेस। तो आप इसको ऐसे उड़ाइएगा, मतलब फूंक मार के और उड़ा दीजिएगा। सो दोस्तों, ये अपना पेपर एरोप्लेन है। और दोस्तों, अगर आपको ढंग से समझ ना आया हो तो आप इसको स्टार्टिंग से देख सकते हैं वीडियो को, या फिर बीच में पॉज करके देख सकते हैं वापस। सो दोस्तों आपको कैसी लगी मेरी वीडियो? अगर अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को ज़रूर क्लिक करिएगा और बेल बटन को दबाना ना भूलें। थैंक यू।